2009 में एक आदमी सुपरमार्केट में काम करते वक्त एक बड़े रेफ्रिजरेटर के पीछे गिर गया। वो बुरी तरह फंस गया था, लेकिन उसके चिल्लाने की आवाज कूलर के शोर में दब गई। दिन, हफ्ते और महीने गुजरते गए, पर उसका कोई पता नहीं चला। 10 साल बाद, जब वो सुपरमार्केट बंद हो चुका था और मरम्मत का काम चल रहा था, ठेकेदारों ने जब वो बड़ा रेफ्रिजरेटर हटाया तो उसके पीछे उस आदमी का कंकाल मिला।